नमस्कार। बुला कुकुरଙ୍କ प्रसंगरे प्रतिक्रिया देइछन्ती मत्स्य और प्राणी संपद मंत्री गोकुलानंद मल्लिक। से कहिछन्ती जे सर्वोच्च अदालतंकर निर्देश को कड़ाकड़ी पालन करिबो विभाग। बुला कुकुरଙ୍କ बंध्याकरण सह कराजिबो गणना एवं टीकाकरण। बुला कुकुरଙ୍କୁ बंध्याकरण करी हणा जाइथिबा स्थान रे छाड़ी दिया जिवो। जो माने हिंस्र और जलांतक रोग रे पीड़ित थिबे सेमानंकु रखाजिबो आश्रय स्थली रे। एणिकी बुला कुकुरଙ୍କୁ रास्ता कड़े खाइबाकू न देबाकू सचेतन करिबो म्युनिसिपालिटी। एहा सह रास्ता कड़े बा सर्वसाधारण स्थान रे चिकेन मटन काटी एणे तेणे पकाई परिबे नाही दोकानी। बुला कुकुरଙ୍କୁ मध्य दोकानी माने बळका मांस न देबाकू दिया जाइछि निर्देश। सेपरि सामाजिक संगठन और एनजीओ माने बुला कुकुरଙ୍କୁ निर्दिष्ट स्थान रे खाइबाकू देबाकू निवेदन करिसेंती मंत्री गोकुलानंद मल्लिक।